तो गाइस फ्री फायर पर एलिट पास आ चुका है, तो उसमें से आप लोगों को एक चीज सीखने को मिलेगा। आप लोग देखकर मतलब बोलेंगे भाई साहब, मतलब भाई क्या ही दे दिया गरीना ने हम लोगों को। तो गाइस को देखते हैं। तो गाइस मतलब जो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ बेस मिशन है, ठीक है। तो बेस मिशन में आकर आप लोगों को 7 वाला एक्शन है उससे आ जाना है, ठीक है। जो 7 डेज के बाद खुलेगा। तो आप लोग देख सकते हैं गाइस गरीना ने हम लोग को 8000 बेज दे दिया, मतलब एलिट पास भी मारना नहीं पड़ेगा, 8000 बेज हम लोगों को बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। तो गाइस तो